कोई कुछ नहीं है। बोलो वाला आ गया, बाकी सारे थल्ले थल्ले, बाकी सारे थल्ले थल्ले, पहलका पंजाब वेख रहे देश के विदेश दर्शकों मेरे वालों प्यार भरी सत श्री अकाल। तुसी देख रहे हो तहलका पंजाब, मैं हाँ विजयपाल सिंह तेजी। तहलका पंजाब वेख रहे सारे दर्शकों का बहुत बहुत स्वागत। विधानसभा 2022 दीआं चोणां 20 फरवरी दे ऐतवार नूं होण जा रहीआं, उत्थे कि इस वेले चोण खाला पूरी तरह भर चुका है। तो असीं अज भारतीय जनता पार्टी दे दफ्तर के जिथे उम्मीदवार श्री विजय शापला जी चोन मैदान में हैं उत्थे साडे नाल हैं संयुक्त श्रोमणी अकाली दल के सूबा सकत्तर सरदार गुरदयाल सिंह जी लखपुर। सो गल करना चाहवांगे उन्हां की जिथे कि नुक्कड़ मीटिंग करके पिंडां दे विच वोटरां नूं लामबंद किया है, कि होया हंगारा है पिंडां दे विच। वाहेगुरू जी का खालसा, वाहेगुरू जी की फतेह। ये जो पंजाब विधानसभा दीआं चोणां 2022 ਲਈ ਹੋ ਰਹੀਆਂ ਨੇ, ਇਹਨਾਂ ਚੋਣਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸੰਯੁਕਤ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਦਾ ਦਾਸ ਸੂਬਾ ਸਕੱਤਰ ਹੈ ਜਿਹਦੇ ਸਾਡੇ ਸਤਿਕਾਰਯੋਗ ਪ੍ਰਧਾਨ ਜੀ ਨੇ ਸਰਦਾਰ ਸੁਖਦੇਵ ਸਿੰਘ ਜੀ ਢੀਂਡਸਾ। ਸੋ ਸਾਡਾ ਗੱਠਜੋੜ ਹੋਇਆ, ਗੱਠਜੋੜ ਹੈ ਭਾਰਤੀ ਜਨਤਾ ਪਾਰਟੀ ਦੇ ਨਾਲ, ਅਤੇ ਸਾਡੇ ਹਲਕੇ ਫਗਵਾੜੇ ਤੋਂ ਜਿਹੜੀ ਟਿਕਟ ਹੈ ਭਾਜਪਾ ਦੇ ਖਾਤੇ ਪਈ ਹੈ, ਜਿਸ ਤੋਂ ਉਮੀਦਵਾਰ ਨੇ ਵਿਜੇ ਸਾਂਪਲਾ ਜੀ। ਅਸੀਂ ਗੱਠਜੋੜ ਦੇ ਤਹਿਤ ਸੰਯੁਕਤ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਵੱਲੋਂ ਪੂਰੀ ਤਨਦੇਹੀ ਦੇ ਨਾਲ ਇਸ ਚੋਣ ਮੁਹਿੰਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਯੋਗਦਾਨ ਪਾ ਰਹੇ ਹਾਂ। ਤੁਸੀਂ ਤੇਜ਼ੀ ਸਾਨੂੰ ਪਿੰਡਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪੁੱਛਿਆ, ਪਿੰਡਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੱਡੀ ਗਿਣਤੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਿੰਡਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੀਟਿੰਗਾਂ ਹੋਈਆਂ, ਲਗਭਗ ਸਾਰੇ ਪਿੰਡਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਰ ਦਿੱਤੀਆਂ ਗਈਆਂ, ਅਤੇ ਲੋਕਾਂ ਦਾ ਪੂਰਨ ਸਹਿਯੋਗ ਆ। ਅਤੇ ਅਸੀਂ ਆਸ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਵਿਜੇ ਸਾਂਪਲਾ ਜੀ ਵੱਡੇ ਮਾਰਜਨ ਦੇ ਨਾਲ, ਵੱਡੀ ਲੀਡ ਦੇ ਨਾਲ ਇੱਥੋਂ ਜਿੱਤ ਪ੍ਰਾਪਤ ਕਰਨਗੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਸਾਡੇ ਜੋ ਸਿੱਖਾਂ ਦੇ ਮੁੱਖ ਸਿੱਖਾਂ ਦੀਆਂ ਮੰਗਾਂ ਨੇ। ਮੈਂ ਇਹ ਕਹਿ ਦੇਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਕਿ ਕਿੱਡਾ ਸਮਾਂ ਹੋ ਗਿਆ ਦਰਬਾਰ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਉੱਤੇ ਅਟੈਕ ਕੀਤਾ ਗਿਆ, ਅੱਜ ਤੱਕ ਕਾਂਗਰਸ ਪਾਰਟੀ ਨੇ ਉਹਦੀ ਮਾਫ਼ੀ ਤੱਕ ਨਹੀਂ ਮੰਗੀ। ਦਿੱਲੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਿੱਖਾਂ ਦੇ ਗਲਾਂ ਵਿੱਚ ਟੈਰ ਪਾਏ, ਅਤੇ ਦੂਸਰੇ ਪਾਸੇ ਹੁਣ ਦੀ ਸੈਂਟਰ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਸਾਡੇ ਜੋ ਕਰਤਾਰਪੁਰ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਦਰਸ਼ਨ ਦੇ ਵਾਸਤੇ ਕੋਰੀਡੋਰ ਜ਼ਰੂਰ ਖੋਲ੍ਹਿਆ, ਅਤੇ ਛੋਟੇ ਸਾਹਿਬਜ਼ਾਦੇ ਜਿਹਨਾਂ ਨੂੰ ਆਪਾਂ ਟਿੱਕੀਆਂ ਜਿੰਨਾ ਵੱਡੇ ਸਾਕੇ ਦੇ ਨਾਲ ਯਾਦ ਕਰੀਦਾ, ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਸ਼ਹੀਦ ਦਿਵਸ ਹੈ ਉਹਦੇ ਲਈ ਇੱਕ ਵਿਸ਼ੇਸ਼ ਦਿਨ ਜਿਹੜਾ ਨਿਯਤ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਮ 'ਤੇ। ਹਰ ਸਾਲ ਜਿੱਥੇ ਸੰਗਤਾਂ ਵਿਸ਼ਵ ਪੱਧਰ 'ਤੇ ਮਨਾਉਂਦੀਆਂ ਨੇ ਉੱਥੇ ਭਾਰਤ ਸਰਕਾਰ ਵੱਲੋਂ ਵੀ ਮਨਾਇਆ ਜਾਵੇਗਾ, ਅਤੇ ਬੰਦੀ ਸਿੱਖਾਂ ਦੀ ਰਿਹਾਈ ਦੇ ਵਾਸਤੇ ਵੀ ਅਸੀਂ ਇੱਥੇ ਸਾਡੇ ਪ੍ਰਧਾਨ ਜੀ ਸਰਦਾਰ ਸੁਖਦੇਵ ਸਿੰਘ ਜੀ ਢੀਂਡਸਾ ਉਹ ਗੱਲਬਾਤ ਅੱਗੇ ਵਧਾ ਰਹੇ ਨੇ। ਅਸੀਂ ਵੀ ਆਪਣੇ ਇਹ ਜੋ ਹਲਕੇ ਦੇ ਕੈਂਡੀਡੇਟ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਗੱਲ ਵੀ ਕੀਤੀ ਹੈ ਅਤੇ ਜ਼ੋਰ ਵੀ ਪਾਇਆ ਕਿ ਇਹ ਸਾਡੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਲੰਬੇ ਸਮੇਂ ਤੋਂ ਸਾਡੇ ਜਿਹੜੇ ਸਿੱਖ ਕੈਦੀ ਆ ਉਹ ਜੇਲ੍ਹਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬੰਦ ਨੇ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਰਿਹਾਅ ਕਰਵਾਉਣ ਲਈ ਆਪਣਾ ਯੋਗਦਾਨ ਪਾਉਣ। ਅਤੇ ਉਸ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਜੋ ਸਮਾਜ ਦੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਨੇ, ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਫਗਵਾੜੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਹਿਲਾਂ ਵੀ ਕਾਫੀ ਵਿਕਾਸ ਕੀਤਾ, ਆਉਣ ਵਾਲੇ ਟਾਈਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਇਹ ਆਸ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਵੱਡਾ ਵਿਕਾਸ ਕਰਨਗੇ। 20 ਫਰਵਰੀ ਨੂੰ ਮਤਦਾਨ ਹੋਣ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ, ਹਲਕਾ ਫਗਵਾੜਾ ਦੇ ਵੋਟਰਾਂ ਨੂੰ ਕੀ ਅਪੀਲ ਕਰਨਾ ਚਾਹੋਗੇ? ਵੋਟਰਾਂ ਨੂੰ ਇਹ ਬੇਨਤੀ ਹੈ ਕਿ ਤੁਸੀਂ 20 ਫਰਵਰੀ ਨੂੰ ਜਿਹੜਾ ਕਮਲ ਦੇ ਫੁੱਲ ਦਾ ਨਿਸ਼ਾਨ ਆ, ਵਿਜੇ ਸਾਂਪਲਾ ਜੀ ਸਾਡੇ ਸਾਂਝੇ ਉਮੀਦਵਾਰ ਆ, ਅਤੇ 4 ਨੰਬਰ 'ਤੇ ਕਮਲ ਦਾ ਫੁੱਲ ਜਿਹੜਾ ਦਿਵਾ ਕੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਾਮਯਾਬ ਕਰਾਂਗੇ। ਇਹ ਬੇਨਤੀ ਹੈ ਸਾਨੂੰ। ਅੱਜ ਬੜੀ ਖੁਸ਼ੀ ਦੀ ਗੱਲ ਆ, ਸਾਡੇ ਪਰਮ ਮਿੱਤਰ ਸੰਦੀਪ ਉੱਚਾ ਜੀ, ਹਰਦਿਆਲ ਜੀ ਆਪਣੇ ਫਗਵਾੜਾ ਵਿਧਾਨ ਸਭਾ ਹਲਕੇ ਦੇ ਵੱਖ ਵੱਖ ਪਿੰਡਾਂ ਤੋਂ ਸਾਥੀਆਂ ਨਾਲ, ਸ਼੍ਰੀ ਵੀ ਐੱਸ ਸਾਂਪਲਾ ਜੀ ਜੋ ਕਿ ਫਗਵਾੜਾ ਤੋਂ ਭਾਜਪਾ ਦੇ ਚੋਣ ਨਿਸ਼ਾਨ 'ਤੇ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਲੜ ਰਹੇ ਹਨ, ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਸਪੋਰਟ 'ਤੇ ਪਹੁੰਚੇ ਆ। ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਵੱਲੋਂ ਜੀਆਂ ਆਖਦਾ, ਵੈਲਕਮ ਕਰਦਾ ਹਾਂ ਅਤੇ ਧੰਨਵਾਦ ਕਰਦਾ ਸਾਰੇ ਸਾਥੀਆਂ, ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਸਾਥੀ ਸਾਡੇ ਫਗਵਾੜਾ ਹਲਕੇ ਦੇ ਪਿੰਡਾਂ ਤੋਂ ਆਏ ਆ। ਸ਼੍ਰੀ ਵੀ ਐੱਸ ਸਾਂਪਲਾ ਜੀ
जो कि पहला केंद्र विच राज मंत्री बने, उन्होंने मंत्री बनते सार ही फगवाड़ा हल्के काफ़ी विकास करवाया। जो जो फगवाड़े लोड़ सी, जो जरूरतमंद सी, जो फगवाड़ा वासियों की डिमांड सी, तो श्री बी एस सांपला जी ने पूरी की है। उस तो अलावा जो एस सी कमीशन चेयरमैन बने उदों भी उन्होंने खत्म करने की कोशिश की है कि आप सारे एकजुट हो के पंजाब नवी लिया तो लैके जाना, पंजाब तरक्की जी तरक्या लैके जाना है। वो ता ही हो सकता है जेकर केंद्र भारतीय जनता पार्टी सरकार आ, पंजाब भी भारतीय जनता पार्टी सरकार बने तो विकास की जी गति बहुत तेज हो सकती है। आओ आप सारे रल मिल के जोड़ा आ श्री बी एस सांपला जी फगवाड़े तो वही लीड ने जिता के 20 तरीक न कमल के फुल का निशान तो बटन दबा के चौथे नंबर का बटन दबा के आप बहुत ही सत्कार जो श्री बी एस सांपला जी को वही मात्रा जिता के भेजिए, जो कि वो फगवाड़े का ही नहीं आसे पासे जिन्हें भी होर भी जोड़े आ विधानसभा आ जिते जिते उन्होंने आसर सूब है उत्तर वो कम करवा सकन, और खास तौर पर फगवाड़े जोड़ा विकास जो होर जो पुलंगे पट सकन। बहुत बहुत धन्यवाद सारों, वाहगुरु जी का खालसा वाहगुरु जी फतेह, जय भीम, जय भारत, जय गुरुदेव, धन गुरुदेव। 20 फरवरी में मतदान हो जा रहा है, किहो जे प्रबंध ने वोटरां तक पुजन दे, किहो जे प्रबंध ने वोटां नूं बूथ जो लाने पिंडां दे विच उहदे लई किहो जी रणनीति है तुहाडे कोल? देखो असीं गाँव गाँव होके आए, पिंड पिंड होके आए, हर बूथ ते अपने बंदे खड़े कीते हैं, हर बूथ की पूरी फुल यूथ जो विंग हैगा साडा बिल्कुल तैयार है। मैं ऑफिस भी पूरा देखिया, पूरा यूथ विंग बिल्कुल अपनी पूरी ताकत दे नाल जोर दे नाल विजय सांकला जी नूं जितवाण वास्ते मैं पिंडा च देखिया सारे बिल्कुल तैयार है। रात कल भी सभा हुई, कम से कम 8 सभा हुई, मैं सारे च गई हाँ। हर महिला हर भैन चाहती है कि साढ़े फगवाड़े का साढ़े पंजाब का विकास होवे, और मोदी जी की सरकार आए, और जितों सानू इन्ना कैंडीडेट किन्ना दमदार मिला विजय सांपला जी, इन्होंने अज जो काम किए ने जिस वे सरकार नहीं सी भारतीय जनता पार्टी की, उन्होंने इन्ने काम किए ने फगवाड़ा दे विच पुल बना के, और जिन्हें भी काम किए ने उन्होंने कम्मा नूं लोगों ने सराहाया, तो असी उन्होंने कम्मा दे बेस ते ही विजय सांपला जी दे वास्ते असी अज वोट मंगे ने। बिल्कुल हर महिला तैयार है, क्योंकि नशा मुक्त बनाना है फगवाड़ा, जड़े नशे इतने चलते पे, जड़ियाँ साड़ियाँ बीबियाँ भैन कल भी रोई हैं कि साढ़े बच्चे इन्ने नशे करके पे रहते हैं, और जड़े पढ़ गए ने जड़े बच्चे बाहर चले गए ने क्यों छोड़ के गए, क्योंकि पंजाब दे विच सारा है नशाबाजी, बिजनेस खत्म, फैक्ट्रियां खत्म। ये हुण जदों विजय सांपला जी जितणगे फगवाड़े, साढ़े मोदी साहब जी की प्रधानमंत्री जी की सरकार आएगी, तुसीं देखना पंजाब बिल्कुल हरा भरा हो जाएगा। पंजाब साढ़े पंजाब च वड्डे वड्डे फैक्ट्रियां आनगियां जिन्हां नाल साढ़े यूथ जिन्ने भाई बच्चे खड़े ने इन्हां नूं कल रोज़गार मिलेगा। बस इको ही मैं चाहती हाँ कि हुण वेला हैगा अपने पंजाब नूं चमकाउण दा, ते अपने विजय सांपला जी नूं घरों घरों वोट निकल के अपने पंजाब नूं इनाम देना चाहिए। बिल्कुल अच्छी तरह विजय सांपला जी नूं अपने जिताना चाहिए, जिंदे नाल अपनी सरकार बने, फगवाड़ा चमके, साडा पंजाब चमके, भारत बीजेपी बिल्कुल आएगी, इन्ना मेरी गरंटी है। बिल्कुल जिते जाते पे बिल्कुल दिंदे पे, लोग हस के कहते पे, उन्होंने काम नूं कहते पे, ये नहीं कि विजय सांपला जी है, हर जगह बीजेपी का प्रचार है। आज कोई स्टार नहीं आया कांग्रेस का, कोई कुछ किधरे भी किधरे किसी का स्टार नहीं आया। दिग्गज नेता ने जिम्मे कि मुकाबला किसी के नाल समझते हो, जिम्मे कि फगवाड़े शहर के होर पार्टियां ने बड़े दिग्गज नेता इतने तारिया है, किहदे नाल मुकाबला देखदे? नहीं नहीं नहीं, बिल्कुल मुकाबला है ही नहीं, सिर्फ ओनली विजय सांपला जी है, भारतीय जनता पार्टी हैगी। मैं कोई रैली नहीं देखी उन्होंने होर पार्टियां की, इन्ने दिन हो गए करदे नूं प्रचार प्रसार, कोई इत्थे मैनूं कोई नज़र नहीं आया, कोई ना कोई, बस वो झाड़ू वाले बाहरों आए लोग नहीं चाहते उन्होंने देना, कि बाहरले बंदे नूं कित्थों देणगे, वो वैसे ही झाड़ू पासे पे रहना। असीं तां कमल दे फुल नूं खिलाना, लक्ष्मी जी नूं लियाना, लक्ष्मी जी दे उत्ते बैठ देना, असीं अपने भारत नूं कमल दे फुल दे उत्ते ही वोट पाउणी है, बस
हलका फगवाड़ा के वासियों को की अपील करना चाहोगे, किन्हां मुद्दों से चोण आ तुहाडी? देखो अपने बच्चों का विकास करना सब तो पहला, अपने मुहल्ले का विकास करना, अपने पुल लियाने, अपने सड़क बनवाणिया ने, जेड़े असी पिंड भी देखे बहुत कम होए, बाकी होर जोड़े रह गए। असी चाहवांगे कि बच्चे कल जो साढ़े भविष्य स्कूल बनन, हस्पताल बनन, बच्चे साड़ी लेडीज़ में जी पेंशन मिलती सी, विधवा पेंशन और जी मिलनी चाहिए है, घर घर मिलनी चाहिए, वो मिलनी चाहिए, उन्हें विकास होंगे तो अगे बढ़ने सारे। मैं तो यही मुद्दे कहूँगी। ठीक है।